Please like and subscribe and click the bell icon to get new video update. क्या आप भी किसी के खर्राटों से परेशान हैं? मुफ्त में खर्राटों पर काबू पाएं सिर्फ इन 4 तरीकों की मदद से। कुछ लोग कभी कभी खर्राटे लेते हैं, लेकिन बाज़ अफराद आदतन भी खर्राटे लेते हैं। लेकिन हमें इन खर्राटों की बुनियादी वजह जानने की भी कोशिश करनी चाहिए, क्योंकि ये सेहत के संगीन मसाइल की जानिब एक इशारा भी हो सकता है। ताहम ज़िंदगी में चंद तब्दीलियाँ लाकर हम खर्राटों पर काबू भी पा सकते हैं, क्योंकि हम खुद तो सोने के दौरान अपने खर्राटों के शोर से लाआलम होते हैं, लेकिन ये खर्राटे साथ सोने वालों की ज़िंदगी ज़रूर मुश्किल में डाल सकते हैं। सेहत बख्श और मुतवाज़िन खर्राटों पर काबू पाने के लिए अपनी ग़िज़ाई आदत में तब्दीली लाना ज़रूरी है। हमेशा मुतवाज़िन और सेहत बख्श ग़िज़ा खाएँ, और इसके साथ रात का खाना ऐसा हो जिसे कम मिक़दार में खाया जाए और वो आसानी से हज़म भी हो। तभी आप खर्राटे लेने की आदत पर काबू पा सकते हैं। इजाफी वज़न: वो लोग जो अपनी उम्र और कद के मुताबिक वज़न रखने के बजाय इजाफी जिस्मानी वज़न उठाए फिरते हैं, इन्हें चाहिए कि इस मसले से निजात के लिए सबसे पहले अपना इजाफी वज़न कम करने की कोशिश करें। इजाफी वज़न कई मसाइल को जन्म दे सकता है। दरहकीकत चर्बी न सिर्फ पेट पर बल्कि गर्दन के गर्द, ज़बान और तालू में भी जमा होती है। इस तरह सांस लेने में मज़ीद मुश्किल पैदा होती है। जिस्मानी सरगर्मी को तेज़ करें। ज़्यादा और मुस्तकिल जिस्मानी सरगर्मी सरंजाम देने से खर्राटों के मसले को रोकने या महदूद करने में मदद मिल सकती है। इसके अलावा आपको अल्कोहल पर मुश्तमिल मशरूबात और तंबाकू नोशी से परहेज़ करना चाहिए या महदूद करना चाहिए, ख़ास तौर पर सोने से पहले। बिल्कुल सीधा सोने से गुरेज करें, क्योंकि ये खर्राटे लेने के हवाले से आसानी पैदा करती है। इसके बरअक्स दीगर पोजीशन में सोएं, खास कर एक जानिब रुख करके सोएं, ताकि आप अपने खर्राटों की आदत पर आसान से काबू पा सकें।